मेरे बच्चे को हुई सर्दी ज़ुकाम तो मैंने अपनाया एक घरेलू नुस्खा और ये आपको इतना फ़ायदा करेगा कि आप मुझे दुआ देंगे इंशाल्लाह। ये मैंने लिया नींबू, उसको गैस पे रखा, उसको सेक लिया और जब वो उसको थोड़ी देर गैस में रखने बाद मैंने उसको चम्मच में शहद डाला, उसमें काली मिर्च थोड़ी सी डाली और शहद काली मिर्च उस नींबू को स्क्वीज़ करके चम्मच में और उसमें डाल दिया और वो मैंने अपने बच्चे को दिया और मेरे बच्चे को इस नुस्खे से बहुत आराम मिला है। तो मैंने सोचा आपको भी ये वीडियो शेयर कर दें, तो आप इंशाल्लाह इस चीज़ को अपनाना और आप देखना कि कितना फ़ायदा